कोलगेट की मदद से आप किसी भी पुराने चाकू को तीखा करके 30 सेकंड में फिर से बिल्कुल नए जैसा बना सकते हो। इसके लिए आपने एक ऐसा 10 रुपए वाला सेल लेकर इसे चाकू की मदद से छील लेना और कोई भी पुराना चाकू जिसे आप तीखा करना चाहते हो उस पर इस तरह से कोलगेट लगाकर इस सेल को रगड़ना। इससे इस पुराने चाकू का जो ब्लर होगा वो खत्म हो जाएगा। और एक ऐसा लकड़ी का टुकड़ा लेकर इस पर ग्लू लगाकर एक और छोटे टुकड़े को इस पर चिपका देना और इसके ऊपर ड्रिल मशीन या किसी भी चीज की मदद से एक छोटा सा होल करके एक हुक को इसमें लगा देना। और एक ऐसा लकड़ी का छोटा टुकड़ा और लेकर इसके ऊपर भी एक होल करके एक लोहे की डंडी के छोटे से टुकड़े को इस तरह से इसमें डालकर ग्लू की मदद से चिपका देना। और एक रेजमार्क पेपर का टुकड़ा काटकर जो आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे बहुत इजीली बहुत सस्ता मिल जाएगा, इसे इस लकड़ी के टुकड़े पर चढ़ाकर ग्लू की मदद से चिपका देना और डंडी को हुक में डालकर इस तरह से मोड़कर फिक्स कर देना। और अब चाकू लेकर रेजमार्क को इस पर ऐसे रगड़ना है, बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा ये।